बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे हैं अम्मी की तरफ। तो अभी जाके उन लोगों को सरप्राइज़ देते हैं। अच्छा चलो आ रहे हैं 15 मिनट तक। सबसे पहले हम लोग जाएंगे खाला की तरफ। भाई जा रहे हैं सुबह वापस। तो फिर सोचा कि आज का दिन ही था सबको मिलने के लिए। अभी तक वो आए हुए थे सिर्फ 8-10 दिन के लिए। फिर सोचा उन्होंने कि सबको मिल लेता हूँ। फिर मैंने कहा चले मैं भी आई हूँ, मैं भी मिल लेती हूँ सबसे। खाला लोगों से 2-3 दफ़ा मेरा चक्कर लगा है, लेकिन अभी तक मेरी मुलाकात नहीं हुई थी। तो फिर मैंने भी मौके से फ़ायदा उठाया और मैं भी फिर इनके साथ ही चली गई। मैंने कहा चले मिल लेते हैं सबसे। तो अभी सबसे पहले छोटी खाला की तरफ जाएंगे और फिर उसके बाद मामू की तरफ जाना था। उसके बाद फिर हम लोगों ने मेरी कज़न है उनके घर अफसोस के लिए जाना था, और फिर लास्ट में अम्मी की तरफ जाना था और फिर वापस घर आना था। तो यहाँ हम पहले उनके लिए कुछ ले लेते हैं। पहले बेकरी जाएंगे, वहाँ से कुछ लेंगे और फिर घर चलते हैं। कहाँ आ गया मेरा बेटा? इधर इधर। तो बस अब खाला से मिल लिया था। थोड़ी देर हम लोग बैठे थे, तकरीबन 1 घंटा शायद। तो फिर अभी जाएंगे, हम लोग जाने लगे हैं दूसरे घर में। अब देखते हैं कि किस घर में हम पहले जाते हैं। अपने मामू के घर पहले जाते हैं या पहले जिनके घर अफसोस करने जाना था उनके घर जाते हैं। तो बस अभी हम लोग निकले हैं। टाइम भी पता नहीं क्या हो रहा था, मुझे याद नहीं है। तो चले चलते हैं नेक्स्ट घर में। तो हम लोग पहुंच गए हैं मामू के घर। अभी बेल की है, अब देखते हैं कौन दरवाज़ा खोलता है, मामू या मामी। मामू के बच्चे तो माशाल्लाह सारे बाहर चले गए हैं, दोनों बेटे भी और बेटी भी। तो ये देखिए मामू ने दरवाज़ा खोला है। मामू भी अभी थोड़े दिन पहले ही मस्कत से आए हैं। तो तकरीबन 1 साल के बाद शायद मुलाकात हो रही है मामू से। और मामी के घर भी मेरा तकरीबन 1.5 साल बाद चक्कर लग रहा है। तो भी चल के देखते हैं कि मामी कहाँ हैं। यहाँ तो सामने तो कोई भी नहीं था। और ये हमारी कज़न है, अम्मी की कज़न की बेटी है मदीहा। तो उनसे फिर हम लोगों ने मिला, मामू से पूछा कि मामी का है। उन्होंने बताया कि वो लोग तो बाज़ार गए हुए हैं। फिर ये टेबल पे सामने बड़े मज़े के अमरूद पड़े हुए थे, सर्दियों के मौसम के। जैसा कि आप जानते हैं कि अमरूद बहुत मज़ेदार होते हैं। फिर हम लोगों ने तो बैठ के, मैंने तो फ़ौरन ही खाया एक अमरूद, मज़ेदार था काफ़ी। और फिर मामू हैसम से मिले थे फ़र्स्ट टाइम। और फिर हम लोग बस यहाँ पे जाने लगे थे। तो फिर सामने वो स्क्रीन से हमें नज़र आया कि मामी वापस आ गई हैं बाज़ार से। हम लोग तो उठ चुके थे वापस घर आने के लिए। फिर मामी ने कहा कि नहीं आप लोग बैठ जाएं, चाय वाय पी के फिर जाइएगा। फिर हम लोगों ने कहा कि नहीं हम चलते हैं। मामी ने फिर इंसिस्ट किया कि नहीं बैठ जाएं आप लोग, चाय बनाती हूँ पी के जाइएगा। तो फिर बस मामी चाय बनाने लग गई। फिर मैं किचन में गई। मामी ने ये देखिए कितना मज़ेदार आलू मटर गाजर का सालन बनाया हुआ था। यहाँ फिर चाय बनने लग गई। फिर हम लोग भी मामू के पास बैठ के बातें की। चाय तो हम लोग आंटी के घर से पी आए थे, लेकिन चलें मामी ने बनाई थी बड़े प्यार से। फिर हम लोगों ने कहा कि क्यों नहीं पी के चलते हैं। तो यहाँ मामी जो है वो टेबल सेट करने की तैयारी कर रहे थे। मामू यहाँ पे एक टोटका बताने लगे हैं। तो चले चल के सुनते हैं। कोई गल नहीं, नुस्खा मामू जी खांसी का दसन लगे। चलो मामू जी दसो, जी खांसी ना जाती हो की करना है? 10 छुहारे 10 बादाम अच्छा उन्हें रगड़ लेना। अच्छा, अच्छी तरह कश कर लेना, यानी पाउडर बना लेना। अच्छी तरह रगड़ लेना या ग्राइंड कर लेना। ग्राइंड करके 1 कप पानी ले लेना। उस पानी च उबालना। अच्छा फिर 1 चमची के बराबर गुड़ पा लेना। सही है, 1 चम्मच गुड़। हाँ, आधी चमची सौंठ की पा लेना। सही हो गया। मतलब रगड़ के इन्हें फिर चंगी तरह पकाना। 1 कप पानी जोड़ा अद्धा रह जाए। अच्छा
फिर उन्होंने किसी बोतल च पा के ते चमचे च पा के जिस तरह कोई चट्टी दी है ना थोड़ी थोड़ी करके सुबह दोपहर शाम करो तो इंशाल्लाह खांसी ठीक हो जाएगी। तो वो भी ठीक ही नहीं हो रही, वो सिरप पी लो तो थोड़ी देर निकल जाती है फिर। ये बना के देखी तो हाँ नहीं मैं बनाऊंगी। तो आप लोग भी ये कफ़ की जो मामू ने रेमेडी बताई है इसे ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कि कैसी लगी आपको। बस फिर हम लोगों ने बातें शातें की, चाय वगैरह पी और फिर इनको अलविदा कहा और फिर अब हम लोग जाएंगे अम्मी की तरफ। आहो अस्सलाम वालेकुम। मैं तुमको पकड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ये बेबो मुझे देख रहा है, मुझे देख रहा है। लगा तो अभी हम लोगों ने चाय नहीं पीनी थी, अभी सिर्फ बन रही थी। जो टीपू के फ्रेंड आ रहे थे, अब मेरे भाई के फ्रेंड इधर अम्मी की तरफ आ रहे थे अपनी फैमिलीज़ के साथ, अब बस उनके लिए चाय बनी थी। फिर हम लोगों ने थोड़ी देर बैठे और उनके फ्रेंड वगैरह भी इधर ही आ गए थे भाई अम्मी की तरफ, तो उन्होंने मिला, उनकी फैमिलीज़ भी आई हुई थी साथ, बस मिल के तो अभी फिर वापस हम लोग जो हैं वो भाई के घर आ रहे हैं। अम्मी भी हमारे साथ आ गई थी क्योंकि भाई ने सुबह वापस जाना था। तो आज का दिन इसी तरह हमारा सारा बिज़ी गुजर गया, मिलने मिलाने में। सारी फैमिलीज़, सारे घरों से हम लोगों ने हो लिया था। व्लॉग बना ले। सामने हाफ रूम कितना अच्छा लग रहा है। बस आज मैं अपने ब्लॉग का एंड करने लगी हूँ। हम लोग मिलने गए थे क्योंकि सुबह भाई ने जाना है वापस, तो कह लें कि सब घरों में गए थे, खाला के घर और मामू के घर। भाई सब अपने मामू के घर आया था मिलने, मैं अपने मामू के घर गई थी, अम्मी लोगों के घर गए थे और एक और फैमिली के घर गए थे, लेकिन वो घर पे नहीं थे। तो इधर ही मैं अपने ब्लॉग का एंड करती हूँ। अगर आप लोगों को हमारा आज का ब्लॉग अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू एंड अल्लाह हाफ़िज़।